दोस्तों, आज हम आप लोग के पास आप लोग के खिदमत में एक ऐसी वीडियो और एक ऐसी ट्रिक लेकर आया हूँ जो उसमें आपको सारा बॉक्स मिलेगा। ज़्यादातर जैसे GSM अलादीन हो गया, मेरेकल हो गया, इन्फिनिटी बॉक्स हो गया, एंड्रॉइड टूल हो गया, कुल मिला के कम से कम 12 बॉक्स है भाई। इसकी तरीका मैं बताऊंगा, चलाने का तरीका मैं बताऊंगा आपको कैसे चलाना है। तो इसके लिए पूरी वीडियो को देखिए। अगर आप वीडियो को मिस करते हैं तो आपको चलाना मुश्किल हो जाएगा, करेक्ट करना मुश्किल हो जाएगा। अगर आप एक बॉक्स खरीदने के लिए जाते हैं तो आपको एक बॉक्स कम से कम 4 से 5 हज़ार लगेगा। मेरिकल है, कई बॉक्स है और एंड्रॉइड टूल है, उसमें ओडिन भी है, SP फ्लैश टूल है, कई सारे सॉफ्टवेयर मैं आपको देने वाला हूँ। तो इस वीडियो को पूरी देखिए आप, और मैं दिखाता हूँ। अब मेरे सिस्टम में जो ये है, इसको हम क्या करेंगे, करीब करना, कैमरे को ले जाना। पूरा है रे, पूरा है। अब ये हो गया है, इस पर हम ओपन करेंगे और इसमें डबल क्लिक करेंगे। ये ओपन हो गया। यहाँ पर हम क्लिक कर देंगे बस। करेक्ट नहीं किया हुआ क्या? अब इसको, ये इसमें मेरेकल है, एस्किंग है, ईगल है। अगर अब बाकी इसको जो करेक्ट करना है तो करेक्ट करने का जो तरीका है मैं बताऊंगा दूसरी वाले वीडियो में, कैसे करेक्ट करता है। अगर आपको इससे बेहतरीन वीडियो चाहिए तो मैं आपको दूसरी वीडियो दे दूंगा कैसे करेक्ट करता है। जैसे कि मेरे पास एक पहले से पड़ा हुआ है, मेरेकल है बस। ये मेरेकल को मैंने करा हूँ। अगर आप लोग को चाहिए तो आप लोग बता दीजिएगा, मैं आप लोग के लिए कर दूंगा, या फिर इसका लिंक दे दूंगा, या फिर करेक्ट करने का वो बता दूंगा आपको कि कैसे करेक्ट होता है। ठीक है, ये खुलने वाला है। अब मैं ऐसा ही कई वीडियो मैं अपलोड किया हूँ मोबाइल के बारे में। आप लोग अगर मोबाइल के काम सीख रहे हो तो आप लोग के लिए बहुत ही ज़्यादा बेहतर होगा। इसमें आपको NC के करेक्ट मिल जाएगा और मेरेकल मिल जाएगा 2.7A। अब इसको क्या करना है, आपको क्लिक कर दो, एक ही क्लिक में आप इसको मेरेकल खोलोगे। और बहुत आपने ट्राई किए होंगे, जो आपको मेरेकल को चलाना है तो स्टार्ट बटन वर्क नहीं करता है तो उसका डेट चेंज करो, बहुत सारे चेंज करो। मैंने कोई डेट चेंज नहीं किया हूँ, ये डेट तो वो सेम डेट में है और मैं सेम डेट में चला रहा हूँ इसको। इसका इजी फ्लैश है। अब इससे मैंने नोकिया, MTK, स्पेक्ट्रम, कॉलकॉम, LG, सैमसंग, एंड्रॉइड में ये सारा मिलता है। आप हमारी वीडियो को लाइक करना है, आपको सब्सक्राइब करना है ताकि मैं दूसरी वीडियो, हाँ और एक बात ये ज़रूरी है, जो बेल आइकन है ना, वो जो घंटी सा, उसको भी आपको प्रेस करना है, क्योंकि यूट्यूब वाले ने चैनल का जो कुछ कस्टमाइज़ कर दिया है, इसके वजह से
मतलब आसानी के साथ हम लोग को वीडियो नहीं मिलता है कि हम कौन सा वीडियो डाला हूँ नहीं डाला हूँ। तो वो प्रेस करोगे तो पहले जो सब्सक्राइब करने पर मिल जाता था, अब वो बेल आइकन आप प्रेस करते हो तो आपको नोटिफिकेशन जल्दी मिलेगा। और हमारे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, और अगले वीडियो के लिए लेके आऊँगा इससे बेहतरीन। भाई कोई फोन आया?